ये हमारे पास में ओप्पो A83 का मेन पत्ता है चार्जिंग वाला, इसको फ्लेक्स केबल बोलते हैं। तो हम इसमें जैक लगाएंगे SMD से। देखिए दोस्तों, इसका ये हम दोनों साइड वाला जो ये है इसका होल, इसको हम साफ कर देते हैं। अब इसका जो कनेक्शन जो है, इन सारे पिन को साफ कर दिया हमने। अब हम इसको SMD से लगाएंगे दोस्तों। जैक को भी हम साफ कर देते हैं क्लीन। बने रहिए दोस्तों वीडियो में। SMD से ही लगाना है हमें। दोस्तों ये SMD से लग तो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा फिर हम एक काम करते हैं, इसको आयरन से थोड़ा सा सोल्ड कर देते हैं पिन को। आयरन से भी लग जाता बहुत आसानी से, SMD से भी लग जाता है, लेकिन बार बार हिलने के कारण से इसका जैक अलग हो जाता है। देखिए दोस्तों, दोनों साइड का जो इसका जो टांग है यानी पिन पत्ते के अंदर फंसा करके हमने उसको सोल्ड कर दिया। अब देखिए दोस्तों, ज़्यादा हमें हिट भी नहीं करना है, क्योंकि इसका जो पत्ता है वो जलने का डर रहता है। ये देखिए दोस्तों, ये प्रॉपर तरीके से लग चुका है। देखिए दोस्तों, सारे के सारे पिन ओके गाइस। मेरे वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को दोस्तों, शेयर करें वीडियो को। बाय।